आज हमारे पास है Xiaomi का नया डिवाइस Redmi Note 5। हम इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या दिया गया है। तो Xiaomi ने इसको दो वेरिएंट में लॉन्च किया है, एक 3GB रैम और 32GB रोम और 4GB रैम एंड 64GB रोम। जो मेरे पास मॉडल है ये 32GB वाला है और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप 32GB वाला ही लें, क्योंकि वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी देगा आपको। अगर आप 64GB वाले मॉडल के लिए ऑप्ट करेंगे तो आपको 12,000 रुपीज़ देने पड़ेंगे, जबकि उनके 14,000 में ही उनका एक नया Redmi Note 5 Pro भी लॉन्च हुआ है। सो इसकी सील तोड़ते हैं। काफ़ी टाइटली पैक्ड किया गया है इसको। तो एक इसके साथ हमें एक केस मिलता है, एक TPU केस है प्लास्टिक सिलिकॉन का, और फिर हमारा हैंडसेट, इसको हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देते हैं। और ये सब वारंटी कार्ड और जिसको कोई पढ़ता नहीं है, बुकलेट। एक टाइप ए से USB माइक्रो 2.0 और चार्जर देखना होगा चार्जर किस रेटिंग का दिया गया है। 5 वोल्ट है 2 एम्स। तो दोस्तों ये एक रेगुलर चार्जर है, फास्ट चार्जर नहीं है। तो मैं आपको इसका फ़िज़िकल ओवरव्यू दे देता हूँ। इसमें एक फ्रंट फेसिंग फ्लैश दी गई है और यहाँ पे ये हमारा सिम ट्रे जो हाइब्रिड है, और यहाँ पे ऑडियो जैक, माइक्रोफोन, और ये अपना एयर ब्लास्टर, ये वॉल्यूम बटन्स, ऑन ऑफ स्विच, और नीचे की तरफ सेकेंडरी नॉइज़ कैंसिलेशन माइक दिया गया है, और ये अब आपका स्पीकर है, और ये USB पोर्ट। पीछे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है और डुअल टोन LED फ्लैश। तो इसे हमें बूट कर लेते हैं। तो जब तक मैं इसको बूट करके सेटअप कर लेता हूँ, मैं स्पेसिफिकेशंस के बारे में बता देता हूँ। तो मैंने इसको बूट कर लिया है। तो आपको इसमें दिखा देते हैं कितनी GB रैम और रोम आपको मिलती है और एंड्रॉयड वर्जन कौन सा दिया गया है। तो इसमें 7.1.2 2GHz दिया गया है। काफ़ी स्टेबल लग रहा है अभी तक जो मैंने इसका UI यूज़ किया है, लेकिन आगे मैं देखूंगा कि इसे लैग करता है कि नहीं। इसमें 3GB की रैम दी गई है, आउट ऑफ आपको उसमें से 1.5GB के आसपास फ्री मिल जाती है, और 32GB रोम में से आपको 23.4 के आसपास GB फ्री मिलती है। तो दोस्तों आपको अब इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिखा देते हैं। काफ़ी फास्ट है और काफ़ी एक्यूरेट लग रहा है, बिल्कुल टच करते खुल रहा है। हाँ, काफ़ी एक्यूरेट है। तो दैट्स इट फॉर नाउ। अब अगर आप चाहें तो मैं इसका एक गेमिंग रिव्यू बना दूंगा अगली आने वाली वीडियोस में। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़